Hello and welcome kids once again to your SST classes of grade 4. And in this part of the video kids, I am going to revise chapter number 4 of your SST course book, that is about India, the Peninsular Plateau. So let's start the revision book. I am starting the revision book with the quickies, that is the keyword section or definitions of this chapter, chapter number 4, as it is coming in your midterm syllabus. So let's see the keywords. The first keyword is about ecotourism. ECO, eco, TOURISM, tourism, ecotourism. So tourism to support conservation, CONSER, conservation, VATION, vation, efforts and observe wildlife. तो tourism ऐसा tourism जो support करे, जो सहयोग दे, जो सहारा दे किसको, conservation efforts को, मतलब बचाव की जो कोशिशें हैं उनको, और जो wildlife है उनको उनके natural habitat में observe करना. वैसे टूरिज्म को हम कहते हैं इको टूरिज्म. हम इसका ये भी सेंस लगा सकते हैं, दैट मीन्स इको फ्रेंडली और फ्रेंडली विद द नेचुरल हैबिटाट ऑफ द एनिमल्स. ठीक है, उनको उन्हीं के सराउंडिंग, उन्हीं के हैबिटाट्स में ऑब्जर्व करना, नोटिस करना, देखना और उनको प्रोटेक्ट करके रखना, उनको किसी तरीके से नुकसान नहीं पहुंचाना, उनकी हंटिंग नहीं करना, उन्हें किल नहीं करना. सो ऑल दीज कम्स अंडर द कैटेगरी, अंडर द टर्म इको टूरिज्म. ओके, दैट इज इको फ्रेंडली, मीन्स फ्रेंडली विद द एनवायरमेंट. Friendly in the sense we are adopting good behavior, good actions, friendly action towards the wild animals, wild organisms, while observing, while noticing them in their natural habitat. So that kind of tourism is known as ecotourism, which support, which give its helping hand in the conservation efforts. Efforts means koshishe. Conservation means to protect. Bachao ki jo koshishe hain wildlife, whether the it is the flora or fauna. Flora means the plants which are found in any particular place, and fauna means the animal species which are found in that particular place. So both the flora and fauna makes the wildlife of a particular state, particular region. Okay, next is the lava, molten matter thrown out by a volcano. Volcano means ज्वालामुखी, ज्वालामुखी. Molten means पिघले हुए, matter means substances. तो जो पिघले हुए substances वोल्केनो के थ्रू, वोल्केनिक इरप्शन के थ्रू जो बाहर आते हैं, सो दे आर नोन एज लावा. एंड दीज मोल्टेन मैटर्स आर बेसिकली मेनली दे आर हॉट मोल्टेन रॉक्स, मतलब गर्म पिघले हुए पत्थर. ओके, सो दैट इज नोन एज लावा. व्हेन दे इरप्ट आउट ऑफ द वोल्केनो देन इट इज नोन बाय द टर्म लावा. नेक्स्ट इज द पेनिनसुला, PENIN, पेनिन, SULA, सुला, पेनिनसुला. पीस ऑफ लैंड सराउंडेड बाय वाटर ऑन थ्री साइड्स, मतलब जमीन का वो टुकड़ा, पीस ऑफ लैंड, जमीन का वो हिस्सा जो थ्री साइड से पानी से घिरा हुआ हो. ओके, जैसे इन इंडिया वी कैन सी द पोजीशन ऑफ इंडिया. सो दिस इज द इंडियन पेनिनसुलर रीजन, दिस डेक्कन प्लेट्यू रीजन. इट कैन बी कॉल्ड एज पेनिनसुला. व्हाई? बिकॉज इट इज दिस पीस ऑफ लैंड, दिस इंडियन मेन लैंड, इट इज सराउंडेड बाई वॉटर ऑन द थ्री साइड्स. On the western side there is Arabian Sea, on the southern side there is Indian Ocean, and on the eastern side there is Bay of Bengal. So this piece of land is known by the term peninsula because it is surrounded. Surrounded means ghira hua. Okay, it is surrounded by water bodies. Okay, from the three sides. Next is the plateau. Plateau ko Hindi mein kehte hain pathar. So flat topped land on a raised surface. Plateau ka matlab hota hai flat topped land. That means कि धरती से उठा हुआ पृथ्वी का वो भाग, लेकिन जिसका जो टॉप पोर्शन है वो फ्लैट है, वो पॉइंटेड ना होके. इन केस ऑफ माउंटेन्स द टॉप सर्फेस, द पीक ऑफ द माउंटेन, इट इज पॉइंटेड. ओके, इट इज पॉइंटेड इन नेचर, इट इज पॉइंटेड इन शेप. बट इन केस ऑफ प्लेट्यूज इट इज फ्लैट, इट इज नॉट पॉइंटेड. जो धरती होती है वो फ्लैट सर्फेस होती है. एज यू कैन सी द सर्फेस ऑफ योर बुक पेज, इट इज समवॉट फ्लैट. सो इन द सिमिलर फैशन the flat topped land, topped means the top portion of the plateau is, it is flat in shape. Okay, वो समतल भूमि होती है. on a raised surface, raised surface means धरती से उठी हुई land के टुकड़े. okay, that is in the form of plateau. next is the bidri, BIDRI, bidri. and alloy, ALLOY, alloy of lead, tin, copper and zinc, which is used as a ground for inlaying with gold and silver. Alloy का मतलब होता है kids when we mix two or more than two metals together and we are making something.
दैट थिंग इज नोन एज एलॉय. तो बिदरी का जो वर्क है वो एक एलॉय वर्क है. और एलॉय में वट काइंड ऑफ मिनरल्स, वट काइंड ऑफ मेटल्स आर बींग यूज. सो द मेटल्स विच आर यूज देयर नेम इज लीड, टीन, कॉपर एंड जिंक. सो दीज फोर टाइप्स ऑफ डिफरेंट मेटल्स दे आर मिक्स टूगेदर एंड विच इज यूज एज अ ग्राउंड. ग्राउंड मीन्स विच इज यूज एज अ सर्फेस, अ लेयर ऑफ फाइन मटीरियल. ओके, एज अ ग्राउंड फॉर इनलेइंग. वॉट इज द मीनिंग ऑफ इनलेइंग? अ लेयर ऑफ फाइन मटीरियल. एंड ऑल्सो वी कैन कॉल इट एज इम्बेडिंग सर्फेस. इम्बेडिंग मतलब किसी एक सर्फेस के ऊपर किसी का वर्क करना. एंड इट इज मेनली यूज फॉर द ऑर्नामेंट पर्पज, इन द ज्वेलरी मेकिंग, इन द ऑर्नामेंट मेकिंग. ओके, दिस बीदरी वर्क इज रिलेटेड टू द ज्वेलरी वर्क, टू द ऑर्नामेंट मेकिंग एंड डिजाइनिंग वर्क. तो उसके लिए एक अलॉय यूज होता है. एंड दैट अलॉय इज मेड अप ऑफ फोर डिफरेंट टाइप्स ऑफ मेटल्स. बाई मिक्सिंग दीज काइंड ऑफ मेटल्स लाइक लीड, टीन, कॉपर एंड जिंक. ओके, और जो एक एज अ ग्राउंड, एज अ सर्फेस यूज किया जाता है जिसमें हम वर्क करते हैं, गोल्ड और सिल्वर का, जिसमें सोने और चांदी का वर्क काम किया जाता है, हस्तकरी की जाती है. सो दैट इज द बीदरी वर्क. ओके, नाउ लेट्स मूव टू द बुक एक्सरसाइजेस ऑफ दिस चैप्टर. दैट इज गिवन इन पेज नंबर 36 ऑफ माय एसएसटी बुक. सो द फर्स्ट इज चूज द करेक्ट आंसर फ्रॉम द गिवन ऑप्शंस. देयर इज वन स्टेटमेंट एंड फोर ऑप्शंस आर गिवन. यू हैव टू चूज द करेक्ट ऑप्शन फॉर द गिवन स्टेटमेंट. First, a plateau is a conical hill, a type of valley, an elevated flat-topped land. None of these. So we have studied in the definition of plateau that it is an elevated flat-topped land. Second, which of the following is the oldest mountain range of the world? Himalayas, Jaintia, Alps, Aravallis. So Aravallis are the oldest. Aravallis is the oldest mountain range of the world. So option number D is the correct answer for this. थर्ड, इट ड्रेन्स इन टू द अरेबियन सी. ड्रेन्स का मतलब कि इसमें से कौन सी नदी अरेबियन सी में जाकर मिल जाती है, मिक्स हो जाती है. गंगा, रिवर गंगा, रिवर तापी, रिवर कृष्णा, रिवर कावेरी. सो रिवर तापी इज द करेक्ट आंसर बिकॉज रिवर तापी एंड रिवर नर्मदा, दीज आर द टू वेस्ट फ्लोइंग रिवर्स एंड अरेबियन सी इज इन द वेस्टर्न साइड ऑफ इंडिया. फोर्थ, विच ऑफ द फॉलोइंग प्लेसेस हैज डायमंड माइंस? कान्हा, पचमढ़ी, पन्ना, लखनऊ. सो पन्ना इज द प्लेस, ओके, विच हैज डायमंड माइंस. फिफ्थ, विच ऑफ द फॉलोइंग पेयर्स इज रॉन्ग? नाउ यू हैव टू फाइंड आउट विच पेयरिंग इज रॉन्ग. भिलाई, अ स्टील प्लांट, इट इज करेक्ट. पारादीप, अ पोर्ट, इट इज ऑल्सो करेक्ट. दैट पारादीप इज द नेम ऑफ अ पोर्ट. देन कुचिपुड़ी, क्लासिकल डांस ऑफ हरियाणा. नो, भरतनाट्यम, क्लासिकल डांस ऑफ तमिलनाडु. सो दिस इज करेक्ट. कुचिपुड़ी इज नॉट द क्लासिकल डांस ऑफ हरियाणा. ओके, we have studied that Kuchipudi is the classical dance of Andhra Pradesh. Okay, here it is written Kuchipudi is the popular dance of Andhra Pradesh. So this is the wrong pairing. Okay, very short answer type questions I will discuss with you right now, but first let me discuss with you the fill in the blanks. Okay, that is given in page number 37 of my SST book. So fill in the blanks. First, black soil is good for growing dash and dash. So it is good for growing cotton and jowar or chili. Okay, so these are the crops which grow well in black soil. Second, the Chota Nagpur Plateau is rich in dash resources. So it is rich in mineral resources. Okay, Chota Nagpur Plateau mein bahut sare minerals, different types of minerals they are found, like iron, coal, okay, mica, etc. Third, Dash River is the longest river of the peninsular plateau. पेनिनसुलर प्लेट्यू मतलब सदर्न साइड में जो हमारा डेक्कन प्लेट्यू है, पेनिनसुलर प्लेट्यू है. अगर हम उस प्लेट्यू की बात करें तो उसकी सबसे लंबी नदी कौन है उसमें बहने वाली? तो गोदावरी, GODA, GODARI. गोदावरी रिवर इज द लॉन्गेस्ट रिवर ऑफ द पेनिनसुलर प्लेट्यू. फोर्थ, द फेमस रिवर्स ऑफ झारखंड आर दामोदर एंड सुबर्ण रेखा. सो दीज आर द टू नेम्स ऑफ द रिवर विच आर flowing in the Jharkhand state and these are the two major rivers. Okay, so famous also. So these names you have to remember, Damodar and Subarn Rekha. S-U-B-A-R-N, Subarn, R-E-K-H-A, Rekha, Subarn Rekha. Fifth, Andhra Pradesh is the largest producer of tobacco. Okay, Andhra Pradesh mein sabse zyada kya produce hota hai? To tobacco. Jise Hindi mein hum tambaku kehte hain. Question number E, read the following statements carefully and mark tick on the true and cross on the false one. So this is the true false type questions. First, Satpura range is in the north of Vindhya ranges.
It is a false statement. Okay, Satpura range is not in the north of the Vindhya ranges. Okay, they are in the south of the Vindhya ranges. Second, dams are built across the rivers to store water for irrigation. Yes, it is a true statement. डैम्स जो हैं, जो बांध है वो नदियों पे क्रॉस में बनाए जाते हैं ताकि हम वहाँ पे पानी स्टोर करके रख सकें और इरिगेशन के लिए प्रोवाइड कर सकें अपने फार्मर्स को. और उस डैम्स में जो पानी स्टोर होता है तो उस पानी को जब ग्रेट हाइट से गिराया जाता है तो उससे हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी भी जनरेट की जाती है. थर्ड, डेक्कन प्लेट्यू हैज डीप एंड फर्टाइल सॉइल्स, सो इट इज अ ट्रू स्टेटमेंट. ओके, फोर्थ, मोस्ट ऑफ द रिवर्स एक्सेप्ट टू फ्लो इन टू द बे ऑफ बंगाल, सो दिस इज ऑल्सो करेक्ट स्टेटमेंट कि ज्यादातर जो नदियां हैं वो ईस्ट फ्लोइंग रिवर्स हैं, वो बे ऑफ बंगाल में जाके मिक्स होती हैं. लेकिन ओनली द टू रिवर्स, एक्सेप्ट टू का मतलब ओनली द टू रिवर्स, दैट इज द तापी एंड नर्मदा, दे फ्लो वेस्ट वर्ड एंड दे मिक्स इन द अरेबियन सी. फिफ्थ, द राजमहल हिल्स आर ऑन द वेस्टर्न साइड ऑफ द डेक्कन प्लेट्यू, सो दिस इज अ फॉल्स स्टेटमेंट. ओके, द राजमहल हिल्स दे आर नॉट ऑन द वेस्टर्न साइड ऑफ द डेक्कन प्लेट्यू. फिफ्थ क्वेश्चन नंबर एफ, नेम द स्टेट विथ विच द फॉलोइंग आर एसोसिएटेड. नाउ सम ऑफ द नेम्स ऑफ द डांसेस एंड सम थिंग्स आर गिवन एंड दे आर फेमस एंड दे आर एसोसिएटेड विथ वन पर्टिकुलर स्टेट, सो दैट स्टेट नेम यू हैव टू राइट. फर्स्ट इज द भरतनाट्यम, सो इट इज अ क्लासिकल डांस ऑफ तमिलनाडु स्टेट, सो वी हैव रिटन तमिलनाडु. सेकेंड इज द तेलुगु, Telugu is the language spoken in the Andhra Pradesh, A-N-D-H-R-A, Andhra Pradesh. Third, Pongal. Pongal is a festival which is associated again with the state Tamil Nadu. Fourth is the Charminar. Charminar is associated with Andhra Pradesh. Okay, it is in Hyderabad. Okay, so Charminar, we have to write the name of the state with which this is associated. So here we will write the state name. Okay, so Charminar is associated with Andhra Pradesh. Then Panna ranges, which are famous for diamond mines, so they are associated with Madhya Pradesh state. Then Kuchipudi, it is associated with Andhra Pradesh state. Okay, Kuchipudi. This is also a classical dance. Then seventh is the Ganesh Chaturthi. It is the name of a festival, okay, in which Lord Ganesha is worshipped and it is associated with Maharashtra. Okay, Maharashtra. Then Madurai. Madurai is a famous city and it is situated in Tamil Nadu. Okay, this city is famous for temples. Okay, now I am going to discuss with you kids very short answer type questions of this chapter. Okay, so first question is, what are the two main divisions of the peninsular plateau? So, हमारे जो peninsular plateau हैं उसके दो main divisions के name हैं. First is the central highland. Second is the Deccan plateau. So these are the two main divisions of the peninsular plateau. Okay, second. Name the mountain ranges of the Malwa Plateau. Malwa Plateau जो northern part में है, okay, जो central highland में है, उसके कुछ important mountain ranges के नाम आपको लिखने हैं. So those mountain ranges are Aravali Range and Vindhya Ranges. Okay, so these are the famous mountain ranges which are found in the Malwa Plateau. Aravali Range and Vindhya Ranges. Third, mention the major rivers of the Deccan Plateau. Deccan Plateau में बहने वाली कुछ मेजर मीन्स बिग रिवर्स के नाम आपको लिखने मेन रिवर्स के, सो दैट इज तापी, नर्मदा, महानदी, गोदावरी, कृष्णा एंड कावेरी रिवर्स. फोर्थ, राइट डाउन द नेम्स ऑफ द स्टेट्स फाउंड इन द पेनिनसुलर प्लेट्यू. अब पेनिनसुलर प्लेट्यू में पाए जाने वाले कुछ राज्यों के नाम यू हैव टू राइट डाउन. सो सम ऑफ द स्टेट नेम्स आर मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, सी डबल एच ए डबल टी आई एस, छत्तीसगढ़, जी ए आर एच गढ़, झारखंड, जे एच ए आर झार के एच ए एन डी खंड, झारखंड. देन ओडिशा, देन महाराष्ट्र, एम ए एच ए महा आर ए एस एच राष्ट्र टी आर ए ट्रा महाराष्ट्र, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश एंड तमिलनाडु. सो दीज आर सम ऑफ द नेम्स ऑफ द स्टेट्स विच बिलोंग टू पेनिनसुलर प्लेट्यू. Okay, fifth is, which is the longest river of the Deccan Plateau? So, Godavari River is the longest river of the Deccan Plateau. Okay, Godavari River. Question number six, which river is also known as Dakshin Ganga? So, again the answer will be Godavari River is also known as Dakshin Ganga because it is flowing in the peninsular plateau towards the southern side of India.
दैट्स वाई दक्षिण गंगा, बिकॉज सदर्न साउथ को हिंदी में क्या कहते हैं, दक्षिण, दक्षिण दिशा. ओके, सो दिस वर्ड हैज कम फ्रॉम द हिंदी लैंग्वेज. ओके, सो गोदावरी रिवर एज इट इज फ्लोइंग इन द डेक्कन प्लेट्यू, इन द पेनिनसुलर प्लेट्यू सदर्न पार्ट, सो दैट इज नोन एज गोदावरी, इज ऑल्सो नोन एज दक्षिण गंगा, एंड इट इज द लॉन्गेस्ट रिवर ऑफ द डेक्कन प्लेट्यू. नाउ क्वेश्चन नंबर सी पार्ट, दैट इज द शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन. फर्स्ट इज, वॉट डू यू नो अबाउट द एक्सटेंट ऑफ द पेनिनसुलर प्लेट्यू. एक्सटेंट का मतलब होता है स्प्रेड, कि कोई भी चीज कितनी ज्यादा एक्सटेंडेड है, कितनी ज्यादा फैली हुई है. ठीक है, तो उसके बारे में आपको पेनिनसुलर प्लेट्यू के एक्सटेंट के बारे में यू हैव टू डिस्क्राइब. सो फर्स्ट पॉइंट इज, इट लाइज टू द साउथ ऑफ द नॉर्दर्न प्लेन्स. इट इज ट्रायंगुलर इन शेप विथ अ ब्रॉड बेस इन द नॉर्थ एंड अ नैरो एपेक्स इन द साउथ. तो जो हमारा पेनिनसुलर प्लेट्यू है ये साउथ की तरफ है. इट लाइज टू द साउथ ऑफ द नॉर्दर्न प्लेन्स, जो हमारे नॉर्दर्न प्लेन्स हैं. ओके, हमारे नॉर्थ के साइड में जो मैदानी इलाके हैं उसके सदर्न पार्ट में हमारे डेक्कन प्लेट्यू रीजन है. हमारे पेनिनसुलर प्लेट्यू का ज्यादातर हिस्सा हमारे सदर्न पार्ट में है. ठीक है, इट लाइज टू द साउथ ऑफ द नॉर्दर्न प्लेन्स, मतलब उत्तरी जो मैदानी इलाके, प्लेन्स मीन्स द जो समतल फ्लैट लैंड है, मैदानी इलाके. ओके, उसके साउथ पार्ट में पेनिनसुलर प्लेट्यू लाई करता है, वहां पे सिचुएटेड है. ठीक है, नॉर्दर्न प्लेन्स के साउथ साइड में, दक्षिण हिस्से में, दक्षिणी भाग में आप कह सकते हो. एंड इट इज ट्रायंगुलर इन शेप, उसकी शेप कैसी है, तो इट इज ट्रायंगुलर इन शेप विथ अ ब्रॉड बेस इन द नॉर्थ, जिसका जो बेस है वो चौड़ा है नॉर्थ की तरफ, एंड अ नैरो एपेक्स इन द साउथ, और जो उसका टिप पॉइंट है वो काफी नैरो है, पतला है, संकरा है दक्षिणी हिस्से की तरफ. ओके, बेसिकली इन दिस पॉइंट दिस स्ट्रक्चर इज बींग एक्सप्लेन. दिस इज आवर पेनिनसुलर प्लेट्यू. ओके, ये जो हमारा पेनिनसुलर प्लेट्यू है, ये जितना भी आपको ब्राउन कलर का दिख रहा है, दिस इज आवर पेनिनसुलर प्लेट्यू. तो आप देख सकते हो कि नॉर्दर्न प्लेन के साइड, मतलब उत्तरी हिस्से के साइड, ये काफी ब्रॉड है, चौड़ा है, और जैसे जैसे ये साउथ में आ रहा है, इट इज बिकमिंग नैरो एपेक्स. एपेक्स मीन्स बिल्कुल टिप पॉइंट, जो सबसे अंत का हिस्सा होता है. ठीक है, एपेक्स किसी भी चीज की टिप पॉइंट, एंड पॉइंट आप कह सकते हो. ओके, दैट इज द एपेक्स पॉइंट. तो हमारे साउथ के साइड आते आते ये जो पेनिनसुलर प्लेट्यू है बिल्कुल नैरो होता जाता है, मींस पतला और संकरा होता जाता है. ठीक है, थिन होता जाता है, और बिल्कुल टिप पे पहुंच के वो बहुत ही ज्यादा पॉइंटेड और नैरो एपेक्स फॉर्म करता है. सो दिस इज बीइंग एक्सप्लेन्ड इन द फर्स्ट पॉइंट. दिस प्लेट्यू इज डिवाइडेड बाय द नर्मदा रिवर इंटू टू पार्ट्स, और ये जो प्लेट्यू है, इसको जो नर्मदा रिवर है वो दो भाग में डिवाइड कर रही है. ठीक है, हियर इज द नर्मदा रिवर. ओके, हियर यू कैन सी इट इज द नर्मदा रिवर, एंड दिस नर्मदा रिवर इज डिवाइडिंग दिस पेनिनसुलर प्लेट्यू इंटू टू रीजन्स. वन इज द सेंट्रल हाईलैंड एंड अनदर वन इज द डेक्कन प्लेट्यू. ओके, द सेंट्रल हाईलैंड एंड डेक्कन प्लेट्यू. तो इसके जो मेन डिविजन किसकी वजह से हो रहे हैं, तो ये जो नर्मदा रिवर है, दिस नर्मदा रिवर इज डिवाइडिंग दिस पेनिनसुलर प्लेट्यू इंटू टू मेन पार्ट्स. ओके, फर्स्ट पार्ट इज द सेंट्रल हाईलैंड इज दैट पार्ट ऑफ द पेनिनसुलर प्लेट्यू विच इज लाइंग टू द नॉर्थ ऑफ द नर्मदा रिवर कवरिंग अ मेजर एरिया ऑफ द मालवा प्लेट्यू. सेंट्रल हाईलैंड कौन सा पार्ट है, जो सेंट्रल हाईलैंड पेनिनसुलर प्लेट्यू का वो पार्ट है जो नर्मदा रिवर के नॉर्थ साइड में बिलोंग करता है, वहां पे लाइंग है, वहां पे सिचुएटेड है. ठीक है, और वो सबसे ज्यादा मालवा प्लेट्यू के रीजंस को कवर करता है. ठीक है, ये हमारी नर्मदा रिवर हो गई और ये हमारा सेंट्रल हाईलैंड हो गया. तो नर्मदा रिवर के नॉर्थ पार्ट में जितना भी मेजर हिस्सा है वो सेंट्रल हाईलैंड कवर करता है, सेंट्रल हाईलैंड कवर कर रहे हैं, और यहाँ पे जो प्लेट्यू रीजन है उनका नाम है मालवा प्लेट्यू. ओके, और ये नर्मदा रिवर के नॉर्थ पार्ट में लाई करते हैं. नाउ कम टू द डेक्कन प्लेट्यू. द डेक्कन प्लेट्यू इज दैट पार्ट ऑफ द पेनिनसुलर प्लेट्यू विच इज एक्सटेंडिंग टू साउथ ऑफ द विंध्या रेंज. तो जो विंध्या रेंज है हमारी, उसके दक्षिणी हिस्से में हमारा डेक्कन प्लेट्यू रीजन सिचुएटेड है. ओके, और डेक्कन प्लेट्यू भी पेनिनसुलर प्लेट्यू का ही पार्ट है, लेकिन जो नर्मदा रिवर है वो इस पेनिनसुलर प्लेट्यू को टू मेजर पार्ट्स में, टू हिस्सों में डिवाइड कर देती है. फर्स्ट इज द सेंट्रल हाईलैंड एंड सेकेंड इज द डेक्कन प्लेट्यू. ओके, और जो डेक्कन प्लेट्यू है वो पेनिनसुलर प्लेट्यू का ही भाग है, लेकिन वो साउथ पार्ट में बिलोंग करता है, साउथ दक्षिणी हिस्से में सिचुएटेड है, वहां पे लोकेटेड है, और वो भी किसके, विंध्या रेंजेस के, जो हमारी विंध्या की पहाड़ियां हैं उनके सदर्न पार्ट में, उनके साउथ पार्ट में. यहाँ पे आप देख सकते हो, दीज आर द विंध्या रेंजेस. ओके, सो इस विंध्या रेंजेस के सदर्न हिस्से में, ओके, दक्षिणी हिस्से में हमारा जो है डेक्कन प्लेट्यू सिचुएटेड है, लोकेटेड है, उसके मेजर हिस्से.
okay. Now come to the second question, that how does a plateau differ from a mountain? कि एक पठार और पहाड़ में क्या differences है? So plateau, it is an elevated area with a flat top. Plateau भी एक elevated means ऊंचा उठा हुआ भाग, जमीन का भाग है. Area means जमीन का हिस्सा, land areas. तो जो plateau है वो भी जमीन से उठा हुआ भाग है, लेकिन जो उसका top part होता है वो flat होता है. Okay? As I have shown you here, जो उसका टॉप पार्ट होता है उस एलिवेटेड लैंड का, उस रेज्ड लैंड सरफेस का जो ऊपरी हिस्सा होता है वो फ्लैट होता है, जबकि इन केस ऑफ माउंटेन इट इज एन एलिवेटेड पॉइंटेड स्ट्रक्चर. माउंटेन के केस में यू कैन सी इट इज ये बहुत ही ज्यादा पॉइंटेड स्ट्रक्चर, इसका जो टिप पॉइंट है, जो टॉप पॉइंट है वो पॉइंटेड स्ट्रक्चर है. ठीक है, वो फ्लैट स्ट्रक्चर नहीं है लाइक अ प्लेट्यू. सेकेंड, इट इज जनरली लोअर इन हाइट. प्लेट्यूज की हाइट ज्यादा नहीं होती इन कंपैरिजन टू द माउंटेन्स. ठीक है, वो कम हाइट के होते हैं, कम ऊंचाई के होते हैं, जबकि जो माउंटेन्स है इट इज हायर देन प्लेट्यूज, वो पठारों से ज्यादा ऊंचे होते हैं. दीज आर नाउ इन केस ऑफ प्लेट्यूज, ओके प्लेट्यू, दीज आर पॉपुलेटेड एज दे आर सुटेबल फॉर फार्मिंग एंड हैव फेवरेबल क्लाइमेटिक कंडीशन. अब ये जो प्लेट्यू रीजन है वहां पे पॉपुलेशन, ह्यूमन पॉपुलेशन ज्यादा होती है. दे आर पॉपुलेटेड मतलब वहां पे जनसंख्या थोड़ी ज्यादा होती है इन कंपैरिजन टू द माउंटेनियस रीजन. रीजन क्या है उसके लिए, व्हाट इज द कॉज फॉर दैट? क्योंकि उनके जो लैंड एरियाज होते हैं वो सुटेबल होते हैं, अच्छे होते हैं खेती करने के लिए, फार्मिंग के लिए, और वहाँ की जो क्लाइमेटिक कंडीशन है, जो जलवायु स्तर है, वो भी काफी फेवरेबल है लोगों के रहने के लिए, ह्यूमन पॉपुलेशन के फेवर में है. ठीक है, ज्यादा हार्श वेदर नहीं है, अच्छा वेदर है, गुड वेदर. और इन केस ऑफ माउंटेन्स दीज आर स्पार्सली पॉपुलेटेड. स्पार्सली मीन्स थिनली पॉपुलेटेड, मतलब कम लोग रहते हैं वहां की जनसंख्या कम होती है इन कंपैरिजन टू द प्लेट्यू रीजन. ओके, एज दे आर नॉट सुटेबल फॉर फार्मिंग, क्योंकि वो खेती करने के लिए ज्यादा सुटेबल लैंड एरियाज नहीं होते पहाड़ी इलाकों में. एंड द क्लाइमेट इज ऑल्सो हार्श, हार्श मीन्स डिफिकल्ट, वहाँ की जो क्लाइमेटिक कंडीशन होती है वो भी काफी हार्श होती है. इट इज नॉट फेवरेबल फॉर द पीपल टू लीव कम्फर्टेबली. ओके, नाउ क्वेश्चन नंबर थ्री इज डिफ्रेंशिएट बिटवीन द डेक्कन एंड मालवा प्लेट्यूज. अब आपको डेक्कन और मालवा प्लेट्यूज में डिफरेंसेस बताने हैं. So Deccan Plateau and Malwa Plateau. So the first point is they lie, Deccan Plateau, they lie to the south of the Narmada River. तो जो Deccan के पठार हैं, Deccan Plateaus हैं, वो Narmada River के south दक्षिणी हिस्से में lie करते हैं, वहाँ पे located हैं. और Malwa Plateau they lie to the north of the Narmada River. जो नर्मदा रिवर है उसके नॉर्थ पार्ट में मालवा प्लेट्यू बिलोंग करते हैं. मालवा प्लेट्यू कहाँ पे सिचुएटेड है, कहाँ पे लोकेटेड है? तो नर्मदा रिवर के नॉर्थ पार्ट में, उत्तरी हिस्से में. सेकेंड पॉइंट ऑफ डेक्कन प्लेट्यू, इट इज सराउंडेड बाय द वेस्टर्न एंड ईस्टर्न घाट्स. आप देख सकते हो यहाँ पे, यू कैन सी कि जो हमारा डेक्कन प्लेट्यू है इसके वेस्टर्न साइड में दिस इज द वेस्टर्न घाट, और इसे वेस्टर्न कोस्टल प्लेन भी कहते हैं. On the stern side, it is the stern coastal plain और stern घाट, इसे हम stern घाट भी कहते हैं और इसे western घाट कहते हैं. तो जो हमारा Deccan Plateau है ये दो घाट से bounded है, दो घाट से surrounded है, या दो घाट यहाँ पे present है. One is the western घाट, another one is the stern घाट. Okay? So it is surrounded. Surrounded means घिरा हुआ है. It is surrounded by the western and stern घाट्स, जो हमारा Deccan Plateau है. एंड मालवा प्लेट्यू, इट इज सराउंडेड बाय द अरावली एंड विंध्या रेंजेस. और जो हमारा मालवा प्लेट्यू है वहां पे अरावली और विंध्या की पहाड़ियां हैं, पहाड़ियों की श्रृंखलाएं हैं. ठीक है, विंध्या रेंजेस एंड वेयर इज द अरावली, दीज आर द अरावली रेंजेस. ओके, तो जो हमारा सेंट्रल और सेंट्रल हाईलैंड का ही मेजर पोर्शन मालवा प्लेट्यू कहा जाता है. ठीक है, तो मालवा प्लेट्यू की जो बाउंड्री है इट इज सराउंडेड बाय द विंध्या रेंजेस एंड द अरावली रेंजेस. ओके, now what is the third point? Okay, Deccan Plateau. So this point which I have written by mistake in the Malwa Plateau side, so this point belong to the Deccan Plateau. So this arrow is indicating means this third point, okay, it is belonging to the Deccan Plateau. That the main rivers are, the main rivers of Deccan Plateau are Mahanadi, Godavari, Krishna, Kaveri. तो ये जो नदियों के नाम है, ये नदियां, ये सारी की सारी नदियां डेक्कन प्लेट्यू की तरफ बहती हैं. ओके, डेक्कन प्लेट्यू से होकर बहती हैं. एंड मालवा प्लेट्यू, इसका जो थर्ड पॉइंट है, बाय मिस्टेक आई हैव रिटन इन द डेक्कन प्लेट्यू साइड. सो दिस पॉइंट, दिस थर्ड पॉइंट बिलोंग्स टू मालवा प्लेट्यू. ओके, ये पॉइंट इस
इस ग्रुप का है, मालवा प्लेटू का है. सो किड्स प्लीज टेक केयर ऑफ दिस थिंग. ओके, नाउ द मेन रिवर्स आर, द मेन रिवर्स ऑफ मालवा प्लेटू आर चंबल, सिंध, सोन एंड दामोदर. ठीक है, तो मालवा प्लेट्यू की तरफ बहने वाली कुछ मुख्य नदियों के नाम हो गए चंबल, सिंध, सोन एंड दामोदर. ओके, सो दीज नेम ऑफ रिवर्स आर वेरी इंपॉर्टेंट, दैट विच रिवर्स आर फ्लोइंग इन द डेक्कन प्लेट्यू एंड विच रिवर्स आर फ्लोइंग इन द मालवा प्लेट्यू रीजन. सो किड्स यू हैव टू टेक केयर ऑफ दिस थिंग, दैट दिस थर्ड पॉइंट इट बिलोंग्स टू मालवा प्लेट्यू साइड एंड दिस थर्ड पॉइंट इट बिलोंग्स टू द डेक्कन प्लेट्यू साइड. Okay kids, now the remaining question answer, that is question number 4 and question number 5, that is write a few lines on the following states, that I will discuss with you in the next part of this chapter revision video very soon. Okay, but for this part of this chapter revision video, this much only. Okay, so whatever things I have taught you, I have explained you, I have revised right now through my lecture video, you also go through it, open your notebook and learn the things, learn the question answer and do the reading of the chapter at least 2 to 3 times. That is also very important. Learn the keywords and do the learning task by practicing in the rough notebook. Okay, write down each and every answer at least 2 to 3 times. That is the best way of learning the things. Okay, so that's all for today's revision class of this chapter video. Thank you for the class.